स्वागत है बच्चों आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सभी को 2D शेप को कलर करना सिखाएंगे और बनाना सिखाएंगे और इन सभी कलर के नाम बताएंगे। चलिए बच्चों इन सभी कलर के नाम जान लीजिए। ये है हमारा ब्लू कलर। ये है ग्रीन कलर। ब्राउन कलर। ये है पिंक कलर। ये है रेड कलर। येलो कलर। चलिए बच्चों सबसे पहले 2D शेप का नाम जानते हैं। फर्स्ट शेप है हार्ट। ये है हार्ट। ये है रेक्टेंगल। ये है पेंटागन। ये है स्टार। ओवल। सर्कल। चलिए किड्स कलर करते हैं। ये क्या है हमारे बच्चों? ये है हमारे कलर जिनसे हम कलर करेंगे। ये है ब्लू कलर, पर्पल कलर, पैरट कलर, पिंक कलर, रेड कलर, ग्रीन कलर। हार्ट, रेड कलर। रेड कलर, हार्ट, रेड कलर। ग्रीन कलर, रेक्टेंगल। ये है ग्रीन कलर, रेक्टेंगल, ग्रीन कलर। ये कौन सा कलर है बच्चों? पैरट कलर, पेंटागन। पिंक कलर, पिंक कलर। पिंक कलर, स्टार। ब्लू कलर, ओवल। ब्लू कलर, ओवल। पर्पल कलर, सर्कल। प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।